हेलो मिस तारा, प्लीज पिक अप द कॉल। तारा जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फ़ोन की रिंग बज रही। तारा जी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस तारा, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। तारा जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। मिस तारा, आप जहाँ भी कृपया अपना फ़ोन उठाइए। आपका फ़ोन की रिंग बहुत देर से बज रहा है। आप जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए।